अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम बात करेंगे हिचकी के बारे में। हिचकी को मेडिकल टर्म में कहते हैं हिकअप्स। ये एक बहुत कॉमन सा इशू है जो आपको किसी भी वक्त, किसी भी जगह पे पेश आ सकता है। बेसिकली जो हिचकी है ये हमारा जो डायाफ्राम है इसकी कंट्रैक्शन की वजह से आती है, और ये जो कंट्रैक्शन है ये इनवॉलेंट्री होती है। डायाफ्राम्स के बारे में बताता जाऊँ, ये वो मसल्स होते हैं जो हमारी छाती को पेट से अलग करते हैं। इनके सिकुड़ने से हमें हिचकी स्टार्ट होती है। और ये जो इनका सिकुड़ना है यानी इनकी जो कंट्रैक्शन है वो इनवॉलेंट्री है और हमारे कंट्रोल में, हमारे बस में नहीं है। हाँ, यहाँ मैं ये आपको बता दूँ कि ये हिचकी किन चीज़ों की वजह से स्टार्ट होती है, ये इम्पोर्टेंट है। सबसे पहली बात तो ये है कि जब आप बहुत जल्दी-जल्दी और ज़्यादा खाने की कोशिश करते हैं तब आपको हिचकी स्टार्ट होती है। उसके बाद सबसे ज़्यादा जो हिचकी स्टार्ट होती है वो ये जो कार्बोनेटेड ड्रिंक्स होती हैं, यानी ये जो बोतलें होती हैं कोक, पेप्सी, फांटा वगैरह, इनकी वजह से, शराब नोशी की वजह से भी हिचकी स्टार्ट होती है। तीसरा, बाज़ दफ़ा ये खुशी या परेशानी में भी हो सकती है, स्ट्रेस में हो सकती है, इसी तरह दर्जा हरारत में चेंज की वजह से भी हो सकती है। अब हम आते हैं कि हिचकी को कैसे ख़त्म करें। इसके लिए 2 तरीक़ाकार हैं। सबसे पहला तरीका तो है कुछ घरेलू टोटके, जो आपने भी अपने बचपन में सुने होंगे, इस्तेमाल भी करते आएँगे। मैं भी आपको कुछ अभी बता देता हूँ। दूसरा तरीका है मेडिकेशन। तो पहले हम ज़रा टोटकों के बारे में बात कर लेते हैं। जब भी आपको हिचकी स्टार्ट हो, सबसे पहला और कॉमन टोटका तो ये है कि आप थोड़ी देर के लिए साँस बंद कर लें। लेकिन मैं ज़रा इसमें थोड़ा-सा एडिशन करूँगा, आप जितनी देर तक साँस बंद कर सकते हैं, उतनी देर के लिए अपनी साँस को बंद कर लें। घोंट-घोंट ठंडा पानी पिएँ। इसके अलावा चीनी का आधा चम्मच आप इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी फ़ायदा होता है। थोड़ा-सा सिरका या लेमन जूस वगैरह इस्तेमाल करने से भी फ़ायदा होता है। तीसरा ये है कि आप थोड़ी देर के लिए सीधा लेट जाएँ और अपने जो घुटने हैं उनको थोड़ी देर के लिए छाती पे रखें, इससे भी इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। ये टोटके थे, अगर इनको इस्तेमाल करने से आपकी हिचकी ठीक नहीं हो रही तो फिर आप मेडिसिन की तरफ जाएँगे। तो एक तो ये डायाजेस्टिन कैप्सूल्स हैं, ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं हिचकी के लिए। इसके और भी काम हैं, लेकिन इसको हिचकी के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। तो ये ऑलमोस्ट ₹90 का एक पत्ता है जो आपको कहीं से भी, किसी भी मेडिकल स्टोर वगैरह से आसानी से मिल जाता है। इसके अलावा इसमें ज़रा अगर बजट में आ जाएँ तो जो बजट सेंसिटिव है वो मेटोक्लोन टेबलेट है। ये भी डॉक्टर हज़रात इस्तेमाल करवाते हैं। बेसिकली तो ये वोमिटिंग वगैरह के लिए होती है, लेकिन इसके और भी फ़ंक्शन हैं, जिसमें एक फ़ंक्शन जो है ये हिचकी को रोकना है। इसका एक पत्ता आपको ₹15 में मिल जाता है। अब मैं ज़रा एक अच्छी टेबलेट के बारे में बता देता हूँ जो आजकल डॉक्टर हज़रात बहुत ज़्यादा रिकमेंड कर रहे हैं। तो उसका नाम है जी बैकलिन, बैक्लोफ़िन इसका साल्ट है। ये बेसिकली एक स्मूथ मसल रिलैक्सेंट है। इसका एक पत्ता आपको ₹50 में बआसानी मिल जाता है, यानी एक टेबलेट की कीमत तकरीबन ₹5 है। तो इसको आप जेब में रख सकते हैं, अगर खुदा ना ख़ास्ता कहीं पे भी आपको इश्यू बनता है तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने डॉक्टर से लाज़मी मशवरा कीजिएगा इस बारे में। ये वीडियो जो बनाई गई है ये बेसिकली मालूमात आमा के लिए थी। तो बराए करम इसको लाइक ज़रूर करें, दोस्तों फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर भी कर दें ताकि दूसरों का भला हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख़्याल रखिए। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।